ओम शांती आज तारीख आहे अठ्ठावीस बारा दोन आज बाबांची अव्यक्त मुरली आहे त्याचं हेडिंग आहे कारण शब्द को निवारण में परिवर्तन कर मास्टर मुक्तिदाता बनो सबको बाप के संग का रंग लगाकर समान बनने की होली मनाओ। म्हणजे बाबा सांगतात की जे कारण आहे त्या शब्दांना आपण निवारण मध्ये परिवर्तन करायचं आहे आणि बाबाचा संघाचा रंग लावून बाप समान आपल्याला बनायचं आहे ओम शांती आज सर्व खजानो के मालिक बाप दादा अपने चारो ओर के खजाने संपन्न बच्चो देख रहे है। हर एक बच्चे के खजाने में कितने खजाने जमा हुए हैं यह देख हर्षित हो रहे हैं बाबा बगता है कि कोना चाहे खजाने मधे कि जमाला है तो पहन बाबा का होता था? खुश होता है खजाने तो सभी को एक ही समय एक ही जैसे मिले हैं फिर भी जमा का खाता सभी बच्चों का अलग अलग है लेकिन समय प्रमाण बाबा बोलता सर्वान खजाने एक सारखे भेटले पण तरी सुद्धा कोणी कमी जमा करतं तर कोणी जास्त करतं क्योंकि यह खजाने सिर्फ अभी एक जन्म के लिए नाही है अविनाशी खजाने अनेक जन्म साथ चलने वाले है। इस समय के खजानो ही हो आताचा हा खजाना कसा आहे विनाशी आणि आपले जे रुहाने ज्ञान आहे त्याचा अविनाशी खजाना आहे बाप दादा ने क्या क्या ख़जाने दिए हैं वह कहने से ही सबके सामने आ गए सबके सामने खजानों की लिस्ट इमर्ज हो गई ना क्योंकि बाप दादा ने पहले भी बताया है कि खजाने तो मिले लेकिन जमा करने की विधि क्या है जो जितना निमित्त और निर्माण बनता है उतना ही ख़जाने जमा होते हैं तो चेक करो निमित्त और निर्माण बनने की विधि से हमारे खाते में कितने जमा हुए जितने खजाने जमा होंगे उतना वह भरपूर होगा उनके चलन और चेहरे से भरपूर आत्मा का रूहानी नशा स्वतः ही दिखाई देता है बाबा बोलते कि जितके खजाने अपन जमा करूँ तेवड़ा अपन भरपूर होने अपना चलन अन चेहरा द्वारे भरपूर तो बाबा बल्त रूहानी नशा स्वतः ही दिखाई देता है उसके चेहरे से सदा रूहानी नशा व फकुर चमकता है और जितना ही रूहानी फकुर होगा उतना ही बेफिक्र बादशाह होगा रूहानी फकुर अर्थात रूहानी नशा बेफिक्र बादशा की निशानी है रूहानी फकुर मजेस रूहानी नशा अन बेफिक्र बादशाह निशानी है तो अपने को चेक करो कि मेरी चलन और चेहरे पर बेफिक्र बादशाह का निश्चय और नशा है स्वताला चेक कराया जाए चेहरा अनि चलन मदे कि अपन कितपत बेफिक्र बादशाह आनी निश्चय आहे नशा है किसी भी प्रकार का फिक्र तो नहीं है क्या होगा कैसे होगा यह तो नहीं होगा कोई भी संकल्प रहे तो नहीं गया है बेफिक्र बादशाह का संकल्प यही होगा जो हो रहा है वह बहुत अच्छा और जो होने वाला है वह और ही अच्छे से अच्छा होगा इसको कहा जाता है फकूर। रूहानी फकूर अर्थात सोमानधारी आत्मा रूहानी फकूर कशाला मटला जाता जिस सोमान मध्य रहता तैन्ना रूहानी फकूर मटल जाता विनाशी धन वाले जितना कमाते उतना समय प्रमाण फिकर में रहते आपको अपने ईश्वरीय खजानों के लिए फिकर है बेफिक्र हो ना क्योंकि जो खजानों के मालिक और परमात्मा बालक है वह सदा ही स्वप्न में भी बेफिक्र बादशाह है क्योंकि उसको अनिश्चय है कि यह ईश्वरीय खजाने इस जन्म में तो क्या लेकिन अनेक जन्म साथ है साथ रहेंगे इसलिए वह निश्चय बुद्धि निश्चिंत है तो आज बाप दादा चारों ओर के बच्चों का जमा का खाता देख रहे है थे पहले भी सुनाया विशेष तीन प्रकार के खाते जमा किए हैं और कर सकते हैं एक है अपने पुरुषार्थ प्रमाण खजाने जमा करना यह एक खाता है पहला को संगित कि अपना पुरुषार्थानुसार खजाने जमा करना दूसरा खाता दुआओं का खाता दूसर दुआ कमाव हा दुसरा खाता दुवा का खाता जमा होने का साधन है सदा संबंध संपर्क और सेवा में रहते हुए संकल्प बोल और कर्म में तीनों में स्वयं भी स्वयं से संतुष्ट और दुसरे भी सर्वसे और सदा संतुष्ट काय सांगता बाबा की संकल्प बोल आणि कर्म तिन्ही पण स्वतः पण संतुष्ट आणि दुसरे पण संतुष्ट त्याच्यामुळे आपल्याला काय भेटणार आहे दुवा आणि तिसरा खाता आहे पुण्याचा खाता पुण्य के खाते का साधन है जो भी सेवा करते चाहे से, वाणी से कर्म से संबंध से संपर्क से आते सदा निस्वार्थ और बेहद की वृत्ती स्वभाव भाव और भावना से सेवा करणं त्यांनी त्याचे निशाणी काय सांगितली की जे काही वाणी आहे कर्म आहे संबंध संपर्क निष्वार्थ बेहद की वृत्ती स्वभाव भाव, भाव। याच्यामुळे काय होतं हो की पुण्याचा खाता स्वत जमा होतो तो चेक आहे स्वतःचा पुरुषार्थ आणि आणि पुण्याचा खाता हे किती पर्सेंट मध्ये जमा झालेला आहे हे आपल्याला चेक करायचं आहे खजाने तो बापदादा द्वारा मिळतेही रहते है इन को जमा करने की बहुत सहज विधि है विधि कहो या चाबी कहो वह जानते हो ना जमा करने की चाबी क्या है जानते हो तीन बिंदिया है ना सभी के पास चाबी तीन बिंदिया लगाओ और खजाने जमा होते जाएंगे बाबे बोले की तीन बिंदी लवाई खजाना जमा हुई माताओं को चाबी लगाने आती है माताएं चाबी लगाने में होशियार होती है और संभालने में भी होशियार होती है तो वर्तमान समय बाप दादा यही चाहते हैं अभी समय समीप होने के नाते से बाप दादा एक शब्द सभी बच्चों के अंदर से संकल्प से बोल से और प्रैक्टिकल कर्म से चेंज करना देखने चाहते हैं तो संकल्प बोल और प्रैक्टिकल कर्मानुसार बाबा का करता चेंज कराएस संगत एक शब्द यही बाब हर बच्चे का परिवर्तन कराना चाहते हैं जो एक ही शब्द बार बार तीव्र पुरुषार्थी से अलवेला पुरुषार्थी बना देता है और अभी समय अनुसार कौन सा पुरुषार्थ तर एक शब्द कौनता तीव्र पुरुषार्थ से परिवर्तन करना है या कर लेंगे देख लेंगे ऐसे तो नहीं एक शब्द जान तो गए हैं क्योंकि होशियार है एक शब्द है कारण शब्द को परिवर्तन कर निवारण शब्द को सामने लाओ जे कारण है ना कारण अपन क्यों क्या कैसे है न का, का करता है ऐसे ऐवजी निवारण काय करायला हव ता आपल्याला विचार करायला हवा तो कारण शब्द सोचने में बोलने में कर्म में आने से तीव्र पुरुषार्थ के आगे बंधन बन जाता है क्योंकि आप सभी का बाप दादा से वायदा है स्नेह से वायदा है कि हम सभी भी बाप के विश्व परिवर्तन के कार्य में साथी है बाप अकेला नहीं करता है बच्चों को साथ लाते हैं तो विश्व परिवर्तन के कार्य में आपका क्या कार्य है सर्व आत्माओं के कारणों को भी निवारण करना क्योंकि आजकल मेजॉरिटी दुखी और अशांत होने के कारण अभी मुक्ति चाहते हैं आता खूब दुखी अशांत है तो तुक्ति पेज मुक्ति आपन कस देना जहां अपन भरपूर बनना मुक्ति दे आपके जड़ चित्रों से आज तक क्या मांगते हैं कि अभी दुख अशांति बढ़ते देख सभी मेजॉरिटी आत्माएं आप मुक्तिदत्ता आत्माओं को याद करती हैं मन में दुखी होके चिल्लाते हैं मुक्तिदाता मुक्ति दो क्या आपको आत्माओं के दुख अशांति की पुकार सुनने नहीं आती है। लेकिन मुक्तिदाता बन पहले इस कारण शब्द को मुक्त करो तो स्वतः ही मुक्ति का आवाज आपके कानों में गूंजेगा पहले अपने अंदर से इस शब्द से मुक्त होंगे तो दूसरों को भी मुक्त कर सकेंगे अभी तो दिन प्रतिदिन आपके आगे मुक्तिदाता मुक्ति दो क्यों लगने वाली है आता अपने का सर्व अशांत आत्मान मुक्ति दी है तो आज सब होली मनाने आए हैं सब भाग भाग कर आए हैं बाबा दादा देख रहे हैं कुर्सी पर चलने वाले भी तबीयत थोड़ी नीचे ऊपर होते भी हिम्मत से पहुंच गए बाप दादा भी ऐसे हिम्मतवान दिल के स्नेही बच्चों को बहुत बहुत दिल की दुआएं दिल का प्यार विशेष दे रहे हैं हिम्मत रख के आए हैं बाप की और परिवार की मदद है ही तो ऐसा मिलन फिर पांच हजार वर्ष के बाद संगम पर ही होगा बाबा सर्वाना काय देता कि सर्व एवड पढ़ुन बाबांच्या साठी बाबांच्या परिवारांसाठी किंवा आपल्या परिवारांसाठी सर्व किती दुरून दुरून आले कोणी विमानाने आले, आले, आले तर कोणी ट्रेनने आले आणि कोणी बसने आले तर सर्वांना बाबा काय बोलतात की हे जे मिलन आहे पाच हजार वर्षानंतरही असंच होणार तर हे होती बाबाची अव्यक्त वाणी आणि आजचा वरदान आहे ऑल माय सत्ता के आधार पर आत्मा को माला माल बनाने वाले पुण्य आत्मा भव विश्लेषण जैसे दान पुण्य की सत्ता वाले सकामी राजाओं में सत्ता की फुल पावर थी जिस पावर के आधार पर चाहे किसी को क्या भी बना दे ऐसे आप महादानी पुण्य आत्माओं को डायरेक्ट बाप द्वारा प्रकृति जीत माया जीत की विशेष सत्ता मिली हुई है आप अपने शुद्ध संकल्प के आधार से किसी भी आत्मा का बाप से संबंध जोड़कर माला माल बना सकते हो सर्फ हे सत्ता को यथार्थ रिती यूज करो बाबा काय सांगतात की हे जे महादानी पुण्य आत्मा आहे ते डायरेक्ट प्रकृतीजित मायाजित वाले आहेत आणि मालामाल बनवू शकतो कसे की हे जे सत्ता आहे त्याला यथार्थ रीती आपल्याला यूज करायला आलं पाहिजेत त्याचं स्लोगन आहे जब आप संपूर्णता की बधाईया मनाएंगे तब समय, प्रकृती और माया विदाई लेगी. जेव्हा आपण संपूर्ण बनू तेव्हा समय प्रकृती आणि माया काय करेल आपल्यापासून रवाना होईल विदाई घेईल ही होती बाबाची अव्यक्तवाणी ओम शांती